रुको जरा, सबर करो। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आज है 5 तारीख और टाइम हो रहा है 12:49 और आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं आरआर का रॉ एग्जॉस्ट साउंड चेक। तो आइए पहले सुना देते हैं खड़े में, उसके बाद फिर चला के देखते हैं। तो पहले करते हैं किक ऑन, उसके बाद स्टार्ट किया। अरे आप लोग कहाँ आगे पीछे जाइए, तब सुनाई देगा। तो आप लोगों ने पीछे तो सुन लिया, अब साथ में चल के सुनो ज़रा। पता नहीं हेलमेट के अंदर आवाज़ आएगी कि नहीं आएगी। तो इसका एग्जॉस्ट साउंड लो आरपीएम पे इतना अच्छा नहीं है और ना ही इतना किसी को अट्रैक्ट करता है, लेकिन जब इसको खींचो, मतलब काफ़ी हाई स्पीड पे होते हैं, तब तो इसका ऐसा आवाज़ होता है कि पूछो नहीं भाई साहब। मतलब ऐसा लगता है कि बस खींचते ही जाओ। अब इसको देखो, खींच के दिखाता हूँ। ओ भाई, मेरे को तो भाई इसकी आवाज़ बहुत सही लगती है। कमाल चीज़ है बे, सारा सिस्टम मिल जाता है। एज़ कम्पेयर टू KTM RC, वेदर इट्स 390, 200। अब लीटर क्लास बाइक से तो कंपेयर नहीं करेंगे। अच्छा, यहाँ एक टनल है, इसमें हेलमेट का वो वाइज़र खोल के साउंड सुनाता हूँ एक बार, देखना कैसे गूंजेगा। साला क्या कर रहे, पगला गए क्या? कान का पर्दा फाड़ेंगे। अरे यार, कोई और ना जग जाए, गाय माता हट जाइए। तो इस गली में तो इतना फ़ायदा नहीं है आने का, क्योंकि ना इसकी एग्जॉस्ट साउंड सुन पाएंगे सही से, ना कुछ शूट हो पाएगा। तो इस टनल में उतर के शॉट दिखाता हूँ, देखना कितना गूंजता है। अभी उतर के दिखवाते हैं आपको। आप लोग जाइए पीछे और देखिए। भाई मज़ा आया। टनल में तो आप लोगों ने साउंड सुन ही लिया। ईयरफोन लगा के सुनिए, मज़ा आ जाएगी आपको भी। ऐसे भाई आधा मोहल्ला उठ चुका है, तो इस मोहल्ले से फटाफट निकलते हैं, उसके बाद चलते हैं कहीं और, फिर बनाते हैं। अभी तो इसको खींचूंगा, उसके बाद देखना इसकी साउंड। फर्स्ट गियर पे जैसे गियर ना चेंज करो तो लिमिटर आने से पहले इतनी बेसी साउंड हो जाती है। एक बार आप लोग ट्राई करिएगा, मतलब आपके किसी फ्रेंड के पास हो या फिर, समझ रहे हो? ऐसे तो मैं वीडियो में एक्सपीरियंस देने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो 7000 RPM, फुल बेसी साउंड है एकदम। फर्स्ट गियर पे डायरेक्ट थर्ड डाल दिया। एक और बार खींचते हैं। दैट रिएक्शन, ओहो बंदा डर गया। गाइस, होप कि आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, जिनको RR 310 लेनी हो भाई, उनको तो शेयर ज़रूर करें। भाई इतना पहले ही बता देता हूँ, इस गाड़ी का मतलब इनिशियल एग्जॉस्ट साउंड है वो बिल्कुल आपको पसंद नहीं आने वाला है, क्योंकि बहुत ही रफ़ साउंड है। ऐसा लगता है इंजन रिफाइंड ही नहीं है बिल्कुल। पुलिस लगी हुई है, यू टर्न ले लेते हैं। यू टर्न ले लिया, आज लॉकडाउन है भाई इसलिए। तो आज के लिए बस इतनी वीडियो रखते हैं। आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। नया चैनल है भाई, ग्रोथ कराओ यार। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल, स्टे होम, स्टे सेफ और मास्क ज़रूर पहनना अगर घर से निकलना पड़े तो। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।